हरीरा बनकर तैयार हो गया है। देखो, अब इसी टाइम पर हम अब ये मेवे डाल देंगे सभी। गाढ़ा पतला आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। हरीरा का पाग बनकर तैयार हो गया है। देखो, बस इतना पतला मुझे रखना है ये। अब इसमें हम ये सभी मेवे डाल देंगे। इस तरीके से हरीरा को तैयार करते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें बाद में गोंद डालेंगे, जो मैंने देसी घी में भूनकर पहले से रखी है। हरीरा बन चुका है। अब इसमें हम थोड़ा घी और डाल देंगे देसी। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें ये गोंद डाल देंगे। हरीरा ठंडा होने के बाद ही हम गोंद को इसलिए डालते हैं क्योंकि गरम हरीरे में गोंद डालेंगे तो ये घुल जाएगी, खाने में फिर अच्छी नहीं लगेगी। गर्मा गर्म हरीरा तैयार है। जब हरीरा थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब हम इस गोंद को इसलिए डालते हैं क्योंकि ये घुल ना जाए। जब हरीरा खाएंगे तो ये थोड़ी क्रिस्पी क्रिस्पी लगेगी, तब हरीरे में स्वाद आता है।